हेलो दोस्तों, कैसे हो सब। मेरी चैनल विलेज लाइफ गांव की ज़िंदगी में आपका स्वागत है। और इस चैनल में आप नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं एक सुंदर सी चिड़िया। तो चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, ये चिड़िया देखने में छोटी सी होती है। कलर में देखने जाएं तो ऊपर से हल्का काला और पेट से ऊपर पीले जैसा दिखता है। ये चिड़िया घोंसला बनाने के लिए मकड़ी के जाले को इस्तेमाल करती है और इससे सुंदर सा घोंसला बनाती है। दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।